हेलो फ्रेंड, मैं वाहिद। आपका स्वागत है वाहिद कार गैराज में। फ्रेंड, हमारे पास गाड़ी आई है, मारुति की आर्टिका है। गाड़ी में प्रॉब्लम चलते चलते बंद हो जाती है। तो आइए अपने गाड़ी की तरफ चलते हुए देखते हैं गाड़ी में समस्या क्या आ रही है। तो आइए फ्रेंड, गाड़ी में स्लब लगा के देखते हैं समस्या क्या है। स्लब मारो। रोको, फिर से मारो। रोको। तो आइए फ्रेंड, सबसे पहले इसका देखते हैं हम। सप्लाई चेक करेंगे, करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। नहीं, जब कहेंगे तब। ठीक। चाबी ऑन है, बताओ। तो जैसा कि फ्रेंड देख रहे हैं, हमारा वोल्टेज तो सही आ रहा है। तो वोल्टेज सही आ रहा है तो चलिए फिर टंकी उतार के देखते हैं क्या होता है। तो जैसा कि फ्रेंड हम टंकी बाहर ले आए हैं और आइए देखते हैं कि टंकी में आखिर समस्या किस जगह पे है। तो जैसा कि हम पहले इस कपलर को निकालेंगे, पहले इस कपलर को निकाल लेते हैं फ्रेंड। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये कपलर पूरी तरीके से जल चुका है। तो इस कपलर को पहले हम रिप्लेसमेंट करेंगे और नया कपलर लगा के देखेंगे कि हमारा समस्या सॉल्व हुआ या नहीं। जैसा कि फ्रेंड हमने नया कपलर लगा दिया है, आइए अब चलते हैं टंकी चढ़ा के देखते हैं कि गाड़ी में हमारे क्या रिस्पांस आया है। अपनी गाड़ी स्टार्ट करके चेक करते हैं कि हमारी समस्या दूर हुई कि नहीं हुई। जैसा कि हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है फ्रेंड, आइए इंजन की तरफ चलते हैं। चलिए इसको ट्रायल करके देखते हैं कि गाड़ी हमारी सही हुई या नहीं सही हुई। तो फ्रेंड, हमारी गाड़ी बिल्कुल ठीक हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाए फ्रेंड।